कभी नोटिस किया है, चाहकर भी हम छींकने के वक्त अपनी आंखें खुली नहीं रख सकते। पर ऐसा क्यों? सबसे बड़ा दार जो लोग फैलाते हैं कि आंखें बाहर निकाल जाएंगी, वो बिल्कुल एक मिथ है। ऐसा कुछ नहीं होता। असली वजह है हमारा दिमाग। छींकना एक ऑटोनॉमिक रिफ्लेक्स है। जब दिमाग छींकने का सिग्नल भेजता है, तो वो रास्ते में आंखों के मसल्स को भी शट डाउन करने का कमांड दे देता है। साथ ही ये एक सिक्योरिटी सिस्टम भी है। छींक के साथ गर्म्स और पार्टिकल्स 107 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से बाहर निकालते हैं। आंखें बांड होना उन्हें इन्फेक्ट होने से बचाता है। तो अगली बार जब छींक आए, तो दिमाग के इस फास्ट सिस्टम को शुक्रिया कहना। क्या आपने कभी आंखें खोलकर छींकने की कोशिश की है? बताओ नीचे कमेंट्स में।